हाय फ्रेंड्स, आप स्क्रीन पर देख रहे हैं नेजीवियन ड्रॉप। दोस्तों, नेजीवियन नेजल ड्रॉप होता है। दोस्तों, इसका यूज नोज के लिए किया जाता है, जैसे नोज ब्लॉक्ड होती है या फिर एलर्जिक कोल्ड होती है, स्नीजिंग वगैरह की दिक्कतें होती है। दोस्तों, साइनस जैसी समस्याएं होती है, बहुत ज़्यादा छींकें वगैरह आती है, उसमें दोस्तों इसका यूज़ किया जाता है। नेजीवियन नेजल ड्रॉप दोस्तों नेजल में ड्रॉपलेट्स फॉर्म में होती है। दोस्तों, उसको बूंदों के हिसाब से अगर किसी व्यक्ति की नाक बंद होती है, छींकें बहुत ज़्यादा आती है, उसमें इसका यूज़ कर लिया जाता है। दोस्तों, इसका यूज़ दोस्तों डॉक्टर सलाह करते हैं कैसे यूज़ करना चाहिए। और बात करते हैं दोस्तों इसके कि आपको हर किसी मेडिकल स्टोर पर अवेलेबल हो जाएगा। आप इसका यूज़ करते हैं तो पहले डॉक्टर से ही सलाह की जाती है, उसके बाद इसका यूज़ करना चाहिए। तो दोस्तों, इसके बारे में यहीं तक जान लेते हैं, बात करते हैं कोई अपनी नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच।